रेज उनके सामने जरूर से मौजूद रहने वाला है, लेकिन टीम सोल को आप देखिए, इकलौती टीम जो पूरी तरीके से हमें जोन के अंदर देखने को मिल रही है वो टीम सोल। फिनिशेस की बात करें, 4 फिनिशेस हम उनके पास देखने को जरूर मिल रहे हैं। और अब टीम हैदराबाद हाइड्रास वर्सेस टीम सोल। बिल्कुल, आप देखें मैंटी यहाँ पे मौजूद जरूर है, पर 2 प्लेयर हैदराबाद हाइड्रास के यहाँ पे डाउन हो चुके हैं। कैरी की बात करें, उनको रिवाइव करने की कोशिश की जाएगी, कामयाबी मिल जरूर जाएगी। पर फिलहाल के लिए बात करें मैंटी की, वो इसी के साथ एलिमिनेट हो जाएंगे। सोल रॉक्स आगे जाएंगे, एक प्लेयर को उन्होंने फिनिश किया। मैंटी रॉक्स के आते वो भी खत्म किए। पुकार की बात करें, प्लेयर के बाहर वो डाउन हो गए। 6 टोटल फिनिशेस आपको सोल के पास देखने को मिलेंगे। सर्कल पूरी तरीके से उनके पास है, चारों प्लेयर इस बार पूरी तरीके से सर्वाइव करते हुए। क्या ये चिकन डिनर सोल के लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, वो निकाल पाएंगे यानी वो हमें देखना पड़ेगा। बट इस ब्लैक वो भी वीरू के हाथों डाउन होता है। इनकोर की बात करें, उनको भी यहाँ पे कैरी के हाथों डाउन किए गए। कैरी लास्ट प्लेयर सर्वाइव कर रहे हैं हाइड्रास से, बट उन्होंने अपना काम कर दिया। टॉप 5 में अपनी टीम को उन्होंने पहुंचाया। बट रॉक्स उन्होंने यहाँ पे कैरी को स्पॉट किया। बट वीरू की अगर बात कही जाए, 3 फिनिशेस उन्होंने निकाले, इस ब्लैक को खत्म किया। इनकोर वो भी खत्म हो जाएंगे, ऑस्टिन बॉटेक्स वो भी खत्म हुए। टॉप 4 टीम मात्र 8 प्लेयर एंड सोमराज की बात करें वो भी यहाँ पे डाउन हो गए। बट वीरू क्या बेहतरीन गेम प्ले अपनी टीम से दिखाते हुए 4v2 का सिचुएशन एंड सोल फाइनली विनर चिकन डिनर के बहुत ज्यादा करीब। टीम सोल का रॉकेट अभी के लिए आसमान की ऊंचाइयों को छूता हुआ जरूर से नजर आ सकता है, क्योंकि रेक्स जो है वो यहाँ पर मौजूद है। आगे की तरफ जाएंगे, रेक्स डाउन है, बीइंग द लास्ट मैन स्टैंडिंग। युवक उन्होंने स्पॉट जरूर किया, डाउन हो जाएंगे। टीम सोल का कमबैक हमें इस मैच में देखने को मिलता है। एंड दे हैव कम अप विद अ विनर चिकन डिनर।